हिंद वतन समाचार। उत्तर प्रदेश कासगंज के कोविड-19 के संक्रमण के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान आज एक और स्पेशल ट्रेन गुजरात के सूरत से चलकर कासगंज जंक्शन रेलवे स्टेशन पर आकर ठहरी। यहां प्रवासी मजदूरों को उतारकर ट्रेन कानपुर के लिए रवाना हो गई। जिलाधिकारी चंद्र प्रकाश सिंह के निर्देशानुसार ट्रेन में आगे की यात्रा करने वाले सभी यात्रियों को कासगंज रेलवे स्टेशन पर भोजन, पानी, फल आदि का निःशुल्क वितरण कराया गया। आज आई स्पेशल ट्रेन में कासगंज रेलवे स्टेशन पर प्रवासी मजदूर उतरे। अपर जिलाधिकारी ए.के. श्रीवास्तव, अपर पुलिस अधीक्षक पवित्र मोहन त्रिपाठी, एसडीएम सदर ललित कुमार द्वारा अपनी देखरेख में सभी प्रवासी मजदूरों की सोशल डिस्टेंसिंग के साथ थर्मल स्कैनिंग कराकर भोजन के पैकेट व पानी की बोतलें देकर निर्धारित बसों द्वारा सुरक्षित ढंग से उनके घरों को भेज दिया गया। ये वाला बहुत अच्छा काम चल रहा है। हो गया, यहाँ हो गया है। अरे हो गया है, आगे बढ़े। संवाददाता मुकेश यादव, जनपद कासगंज की रिपोर्ट। देश दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए हमारे चैनल हिंद वतन समाचार को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। कॉन्टैक्ट नंबर 8707210999।